اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو اپنا انٹروڈکشن کروا دیتا ہوں. میرا نام الیاس احمد ہے اور میری کوالیفیکیشن پی ایچ ڈی ہے اور میری اسپیشلائزیشن اکاؤنٹنگ میں. جو ہمارا سبجیکٹ ہے وہ ہے فائنینشیل اکاؤنٹنگ. اس سے ریلیونٹ ایک سبجیکٹ فنڈامنٹلز آف اکاؤنٹنگ آپ لوگوں نے اپنے پریویس سیمسٹر میں اسٹڈی کیا ہوگا. تو اس جو ہمارا سبجیکٹ ہے اس میں ہم سب سے پہلے جو اپنا ایک بیک گراؤنڈ ریویو ہے اس کو دیکھتے ہیں. جو ہمارے پاس چیزیں ہیں، جو اس کی بیسز ہیں، جو ہم نے پہلے پڑھی ہیں ہم اس کو دیکھتے ہیں، پھر ہم اس کو فردر جو ہے وہ کنٹینیو کریں گے. آپ کوئی بھی سبجیکٹ پڑھیں، اکاؤنٹنگ سے ریلیونٹ ہو، وہ فائنینشیل اکاؤنٹنگ ہو، مینیجیریل اکاؤنٹنگ ہو، سب سے پہلے ہم دیکھیں گے اس کی ڈیفینیشن کیا ہے، اس کے بیسک کنسیپٹس کیا ہیں، اس کے اسٹینڈرڈس کیا ہیں، اکاؤنٹنگ کے ہمارے پاس پرنسپلس کیا ہیں، اکاؤنٹنگ کے اسمپشنس کیا ہیں، اکاؤنٹنگ کے ہمارے پاس کنسٹرینٹس کیا ہیں. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں واٹ از اکاؤنٹنگ. اکاؤنٹنگ ہوتی کیا، اکاؤنٹنگ کو ہم ڈیفائن کیسے کرتے ہیں. اگر ہم سمپلی اکاؤنٹنگ کو ڈیفائن کریں تو اکاؤنٹنگ از اے سیٹ آف کنسیپٹس اینڈ ٹیکنیکس دیٹ آر یوز ٹو میجر اینڈ رپورٹ فائنینشیل انفارمیشن اباؤٹ این اکنامک ایونٹ. سمپلی وے میں اکاؤنٹنگ کیا ہے، اٹ از اے ریکارڈنگ آف فائنینشیل انفارمیشن آف این اکنامک ایونٹ. کہ کوئی بھی بزنس ہے، جب ہم اس کے فائنینشیل ایونٹس کو ریکارڈ کرتے ہیں اور کمیونیکیٹ کرتے ہیں، اسے ہم کیا کہتے ہیں، اکاؤنٹنگ. اگر ہم اکاؤنٹنگ کو ذرا کمپریہنسو وے میں ڈیفائن کریں تو ہم کہہ سکتے ہیں اکاؤنٹنگ بیسیکلی کنسسٹ آف تھری ایکٹیویٹیز. اٹ آئیڈینٹیفائز، اٹ ریکارڈ اینڈ اٹ کمیونیکیٹ دا اکنامک ایونٹس آف این آرگنائزیشن ٹو دا انٹرسٹڈ یوزر. یہ آپ کے پاس ایک ڈیفینیشن ہے، یہ ایک جامعہ ڈیفینیشن ہے. اس میں وہ کیا بتاتے ہیں کہ اکاؤنٹنگ سب سے پہلے ان ایونٹس کو، ان ٹرانزیکشن کو آئیڈینٹیفائی کرے گی جو کہ اکاؤنٹنگ کا پارٹ ہونا چاہیے. پھر اکاؤنٹنگ کیا کرتی ہے، دین اٹ ریکارڈ، ان ایونٹس کو، ٹرانزیکشن کو ریکارڈ کرتی ہے، کلاسیفائی کرتی ہے، سمرائز کرتی ہے. دین اٹ کمیونیکیٹ دا ایونٹس اینڈ ٹرانزیکشن آف آنر آرگنائزیشن ٹو دا انٹرسٹڈ یوزر. پھر وہ کیا کرتی ہے، جو اس نے ایونٹس کو آئیڈینٹیفائی کیا ہوتا ہے، ان کو ریکارڈ کیا ہوتا ہے، اس کو کلاسیفائی کیا ہوتا ہے، اس کو وہ کمیونیکیٹ کرتی ہے انٹرسٹڈ یوزرس تک. اس کا کیا ہے کہ اس میں جو ایونٹس ہیں، اکاؤنٹنگ صرف اکنامک ایونٹس کو کنسیڈر کرے گی، یعنی وہ ایونٹس جو کہ بزنس سے ریلیٹڈ ہیں، وہ ایونٹس جو کہ بزنس سے ریلیٹڈ نہیں ہیں یا وہ بزنس مین سے ریلیٹڈ ہیں، اکاؤنٹنگ ان کو کنسیڈر نہیں کرے گی. اور آخر میں کیا کرتی ہے، اکاؤنٹنگ کمیونیکیٹ دا انفارمیشن ٹو دا انٹرسٹڈ یوزر. اکاؤنٹنگ کے جو انٹرسٹڈ یوزرس ہیں وہ انٹرنلس بھی ہو سکتے ہیں، وہ ایکسٹرنلس بھی ہو سکتے ہیں. اکاؤنٹنگ اس انفارمیشن کو کیا کرتی ہے، اپنے انٹرسٹڈ یوزر تک کمیونیکیٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے، جیسے ہمارے پاس کوئی بھی سبجیکٹ ہے اس کی ایک بیس ہوتے ہیں، اس کے کچھ اسٹینڈرڈس ہوتے ہیں، اسی طرح ہمارے پاس جو اکاؤنٹنگ پروسیجرس ہیں، ٹیکنیکس ہیں، وہ بھی کچھ اسٹینڈرڈس پہ بیس کرتا ہے. سب سے پہلے ہم دیکھیں گے اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈ کیا ہوتے ہیں، ہمارے پاس اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈس کون کون سے فالو کیے جاتے ہیں، اور نارملی ہمارے پاس کتنی طرح کے اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈ ہیں. اگر اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈ کی بات کریں، اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈ کو اگر ہم ڈیفائن کرنا چاہیں تو ہم کہہ سکتے ہیں این اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈ از اے گائڈ لائن فار فائنینشیل رپورٹنگ سچ ایز ہاؤ ا فرم شوڈ پریپیئر اینڈ پریزنٹ اٹس بزنس انکم ایکسپینسز اینڈ لائبلٹیز ایکسیٹرا. اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈ بیسیکلی ہمیں گائڈ لائنس پرووائڈ کرتے ہیں کس طرح ہم نے اپنی فائنینشیل رپورٹنگ کرنی ہے، کس طرح اس کو پرفارم کرنا ہے، اور کس طرح ہم نے اس کو پریزنٹ کرنا ہے. یعنی کوئی بھی بزنس ہے وہ کس طرح اپنی انکم کو لکھے گا، کس طرح اپنے ایکسپینسز کو لکھے گا، لائبلٹیز کو لکھے گا، کیپٹل کو پریزنٹ کرے گا، ایکسیٹرا. یہ چیز ہمارے پاس کس میں آتی ہے، اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈ میں. بیسیکلی ہمارے پاس دو طرح کے اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈ ہیں جو کہ آل اوور دی ورلڈ فالو کیے جاتے ہیں. اس میں سب سے پہلے ہے IFRS انٹرنیشنل فائنینشیل رپورٹنگ اسٹینڈرڈ، دوسرے ہمارے پاس ہے گیپ جنرلی ایکسیپٹیڈ اکاؤنٹنگ پرنسپلس. ٹھیک ہے، جو ہمارے پاس انٹرنیشنل فائنینشیل رپورٹنگ اسٹینڈرڈس ہیں ان کو جو باڈی بناتی ہے، ٹھیک ہے، وہ باڈی جو کہ یہ انٹرنیشنل فائنینشیل رپورٹنگ اسٹینڈرڈس کو کانسٹیٹیوٹ کرتی ہے، ٹھیک ہے، اس میں چینجز لے کے آتی ہے، اس کا نام ہے انٹرنیشنل اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈ بورڈ. آن دی ادر ہینڈ، جو ہمارے پاس ہے جنرلی ایکسیپٹیڈ اکاؤنٹنگ پرنسپل ہے، ان کو جو باڈی بناتی ہے، پریپیئر کرتی ہے، پریزنٹ کرتی ہے، اس میں چینجز لے کے آتی ہے، اسے ہم کہتے ہیں فائنینشیل اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈ بورڈ. تو بیسیکلی یہ ہمارے پاس دو باڈیز ہیں، دو طرح کے اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈ ہیں کہ جو تمام دنیا میں اکاؤنٹنگ ٹیکنیکس میں، ٹھیک ہے، اکاؤنٹنگ کنسیپٹس میں، اکاؤنٹنگ کی بیس میں فالو کیے جاتے ہیں. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس جو اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈس ہیں ان کا بیسک ڈفرینس کیا ہے. جو ہمارے پاس IFRS اسٹینڈرڈس ہیں دے آر مور پرنسپل بیسڈ. یہ آپ کے پاس پرنسپل بیسڈ ہیں، یہ آپ کو گائیڈ لائن پرووائڈ کرتے ہیں جس کی بیس پہ آپ اپنی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کو پریپیئر کرتے ہیں، اس کو پریزنٹ کرتے ہیں. جو ہمارے پاس گیپ اسٹینڈرڈس ہیں دے آر مور رول بیسڈ.
रूल बेस्ड मीन्स कि आप लोगों को बता दिया जाता है दिस इज़ वाइट दिस इज़ ब्लैक और आपने उसको एग्जैक्टली फॉलो करना होता है। जो आपके पास IFRS स्टैंडर्ड्स हैं इसमें आप लोग अपनी प्रोफेशनल एक्सपर्टीज अपनी जजमेंट को नॉर्मली यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो आपके पास गैप स्टैंडर्ड है ये आपने अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड्स उन रूल्स को फॉलो उसी तरह करना होता है। एक और डिफरेंस इन स्टैंडर्ड्स के दरमियान क्या है, जो हमारे पास गैप के स्टैंडर्ड्स हैं ये नॉर्मली अमेरिका में फॉलो किए जाते हैं, और ऑल ओवर द वर्ल्ड जो हमारे पास स्टैंडर्ड फॉलो किए जाते हैं इंक्लूडिंग पाकिस्तान, वो हमारे पास है इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड। अगर आप देखना चाहें तो ये जो 90% स्टैंडर्ड्स हैं आप कह सकते हैं दी स्टैंडर्ड्स आर बोथ इन केस ऑफ IFRS एंड गैप। 90% ये जो स्टैंडर्ड्स हैं ये सेम है, और ये जो हमारे पास अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड्स हैं दे आर वर्किंग ऑन कन्वर्जेंस पॉलिसीज, मीन्स वो एक एक ही तरह के स्टैंडर्ड्स बनाने की तरफ काम कर रहे हैं, यानी तमाम दुनिया में एक ही तरह के स्टैंडर्ड्स जो हैं वो फॉलो किए जाएँ। ठीक है, ये जो बेसिकली हमारे पास दो स्टैंडर्ड्स हैं, इसके अलावा भी हो सकता है कि कोई कंट्री है उसमें उसके लोकल स्टैंडर्ड्स जो है वो फॉलो किए जाते हैं। नॉर्मली हमारे पास जो तमाम कंट्रीज हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड ये दोनों स्टैंडर्ड्स जो हैं वो फॉलो किए जाते हैं, और ये जो हमारे पास अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं इनके जो हमारे पास बिल्डिंग ब्लॉक है वो हमारे पास एथिक्स है। एथिक्स आप लोगों को इसका आइडिया भी होगा, एथिक्स बेसिकली क्या होता है, स्टैंडर्ड्स ऑफ कंडक्ट बाय विच वंस एक्शंस आर जज्ड एज राइट और रॉन्ग, ऑनेस्ट और डिसऑनेस्ट, फेयर और अनफेयर। अगर आप लोगों को ने देखा हो कि हमारे पास बहुत सारी बड़ी बड़ी मल्टी नेशनल कंपनीज हैं उनमें स्कैंडल्स हो जाते हैं, फ्रॉड हो जाते हैं, उसकी बेस क्या होती है कि उन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में लूप होल्स होते हैं। ठीक है, वहाँ की गवर्नमेंट का जो है इतना पॉलिटिकल सिस्टम स्ट्रांग नहीं होता, वहाँ पे जो आपके पास मार्केट्स है वो स्ट्रांग नहीं होते, या बहुत सी वजूहत हो सकती हैं जिसकी वजह से वो फ्रॉड वगैरह होते हैं। अगर आप लोगों को पता हो तो हमारे पास जो मेन स्टैंडर्ड है वो एनरॉन स्कैंडल USA में हुआ था, वर्ल्डकॉम स्कैंडल है हमारे पास, ठीक है, AIG इंश्योरेंस स्कैंडल है, ये बहुत बड़े बड़े स्टैंडर्ड्स जब हमारे पास सॉरी स्कैंडल्स होते हैं तो ये हमारे पास अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पे सवाल उठाते हैं। तो इसी तरह वक्तन फवक्तन क्या होता है कि इन स्टैंडर्ड में चेंजेस भी आते हैं, इनमें इम्प्रूवमेंट्स भी आते हैं, लेकिन बहरहाल आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो हमारे पास अकाउंटिंग है, जो हमारे पास सेट ऑफ कॉन्सेप्ट हैं टेक्निक्स हैं वो किस पे बेस करते हैं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पे बेस करते हैं। और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स क्या है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हमारे पास गाइडलाइंस हैं कि हमने किस तरह अपनी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को प्रिपेयर करना है, किस तरह हमने अपनी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को प्रेजेंट करना है, मीन्स हमने किस तरह उसको कम्युनिकेट करना है। जो हमारे पास तीसरी चीज़ जो हम फर्स्ट लेक्चर में देखेंगे वो हमारे पास अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स। ठीक है, जब भी हम अकाउंटिंग का प्रोसेस है, ठीक है, उसको रिकॉर्ड अकाउंटिंग के प्रोसेस को कंप्लीट कर रहे होते हैं, अकाउंटिंग के प्रोसेस को टेक्निक्स को यूज़ कर रहे होते हैं, तो हमने कुछ प्रिंसिपल्स हैं उनको फॉलो करना होता है। सबसे पहले जो हमारे पास अकाउंटिंग का प्रिंसिपल है वो है कॉस्ट प्रिंसिपल, इसका दूसरा नाम मेजरमेंट प्रिंसिपल भी है। सिंपल से प्रिंसिपल है, इट स्टेट दैट द कंपनी शुड रिकॉर्ड देयर एसेट्स एट देयर कॉस्ट, कि जो कंपनीज हैं जब वो अपनी रिकॉर्डिंग करेंगी एसेट्स की तो उसको कॉस्ट प्राइस पे रिकॉर्ड करेंगे। फॉर एग्जांपल एक कंपनी है उसने एक गाड़ी परचेज की 10 लाख रुपए की, लेट सपोज उसकी मार्केट वैल्यू 10,50,000 है, लेकिन जो कंपनी है वो 10 लाख पे ही उसको रिकॉर्ड करेगी, सो दिस इज कॉल्ड कॉस्ट प्रिंसिपल, इसे हम कॉस्ट प्रिंसिपल कहते हैं। हमारे पास जो दूसरा अकाउंटिंग का प्रिंसिपल है वो है रेवेन्यू रिकॉग्निशन प्रिंसिपल, यानी हमने रेवेन्यू को कब रिकॉग्नाइज करना है। दिस प्रिंसिपल स्टेट दैट रेवेन्यू शुड बी रिकॉग्नाइज व्हेन अर्न्ड, रेवेन्यू को हमने तब रिकॉग्नाइज करना है जब हमने उसको अर्न करना है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हमें जो कैश है वो पहले मिल जाता है लेकिन हमने सर्विसेज प्रोवाइड नहीं की, हमने गुड्स डिलीवर नहीं की, तो हम रेवेन्यू को तब रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते। ठीक है, सो रेवेन्यू शुड बी रिकॉग्नाइज्ड व्हेन अर्न्ड, जब रेवेन्यू को हम तब रिकॉग्नाइज करेंगे जब हम उसको अर्न करेंगे, यानी जब हम गुड्स डिलीवर करेंगे, जब हम कोई कंपनी है वो सर्विसेज प्रोवाइड करेगी तब वो रेवेन्यू को रिकॉग्नाइज करेगी। दिस इज कॉल्ड रेवेन्यू रिकॉग्निशन प्रिंसिपल, इसको एक दूसरा नाम रियलाइजेशन प्रिंसिपल भी दिया जाता है। तीसरा जो हमारे पास अकाउंटिंग प्रिंसिपल है वो है एक्सपेंस रिकॉग्निशन प्रिंसिपल और मैचिंग प्रिंसिपल। ये हमारे पास क्या है, ये एक्सपेंस रिकॉग्निशन प्रिंसिपल, रेवेन्यू रिकॉग्निशन प्रिंसिपल, ये हमें बताते हैं कि हमने रेवेन्यू को कब रिकॉग्नाइज करना है, एक्सपेंस को कब रिकॉग्नाइज करना है। ठीक है, दिस प्रिंसिपल स्टेट दैट एक्सपेंस शुड बी रिकॉग्नाइज्ड व्हेन इनकर्ड फॉर द पर्पस ऑफ अर्निंग रेवेन्यू, मीन्स एक्सपेंस शुड बी रिकॉर्डेड व्हेन दे आर इनकर्ड, नॉट नेसेसरी व्हेन दे आर पेड। ठीक है, हमने एक्सपेंस को तब रिकॉग्नाइज करना है जब हम उनको इनकर्ड करेंगे, जब हम उनको खर्च करेंगे फॉर द पर्पस ऑफ अर्निंग रेवेन्यू। ठीक है, फॉर एग्जांपल
आप लोग कोई इन्वेंट्री परचेज करते हैं तो वो आपका क्या होता है, एसेट होता है। लेकिन जब आप उस एसेट पे काम करते हैं, उसको फिनिश गुड में कन्वर्ट करते हैं और उसको सेल कर देते हैं, तब वो आपका जो एसेट है वो एक्सपेंस में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये प्रिंसिपल हमें बताता है कि हमने एक्सपेंस को तब रिकॉग्नाइज करना है व्हेन इट इज़ इनकर्ड फॉर अ पर्पज ऑफ अर्निंग रेवेन्यू। हमारे पास अकाउंटिंग का जो फोर्थ प्रिंसिपल है वो है फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल। दिस प्रिंसिपल स्टेट दैट अकाउंटिंग शुड डिस्क्लोज ऑल द इंफॉर्मेशन, अकाउंटिंग शुड रिपोर्ट ऑल द इंफॉर्मेशन विच कैन इफेक्ट द डिसीजन मेकिंग ऑफ अ रीजनेबल पर्सन। यानी अकाउंटिंग तमाम इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज करेगी, रिपोर्ट करेगी, जो कि रीजनेबल पर्सन लाइक जो अकाउंटिंग के यूजर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, क्रेडिटर्स हैं, गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, आपके पास टैक्स अथॉरिटी हैं, तमाम इन्फॉर्मेशन जो कि इन यूजर्स की डिसीजन मेकिंग पे इफेक्ट करती है, अकाउंटिंग उस तमाम इन्फॉर्मेशन को डिस्क्लोज करेगा। फॉर एग्जांपल कोई कंपनी है, उसके अगेंस्ट कोई लॉ केस है, कोई लॉ सूट है, तो अकाउंटिंग स्टेटमेंट्स में वो कंपनी इस इन्फॉर्मेशन को डिस्क्लोज करेगी। इसी तरह अगर कोई कंपनी नया प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रही है, वो इस इन्फॉर्मेशन को भी डिस्क्लोज करेगी। तो हमारे पास ये चार बेसिक प्रिंसिपल्स हैं जिनको हम माइंड में रखते हैं जब हम अकाउंटिंग का प्रोसेस कर रहे होते हैं। ठीक है, वो हमारे पास प्रिंसिपल कौन कौन से हैं, कॉस्ट प्रिंसिपल है, रेवेन्यू रिकॉग्निशन प्रिंसिपल है, एक्सपेंस रिकॉग्निशन प्रिंसिपल है, फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल है। जो हमारे पास चौथी चीज़ आती है वो है हमारे पास अकाउंटिंग अजम्पशन। आप लोग इकोनॉमिक्स के सब्जेक्ट भी पढ़ रहे होंगे, जब हम कोई थ्योरीज डिस्कस करते हैं, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, हम कुछ चीज़ें, कुछ बातें, कुछ फिनोमिनास को एज्यूम करते हैं। इसी तरह जब हम अकाउंटिंग का प्रोसेस कर रहे होते हैं तो हम कुछ अजम्पशंस लेते हैं जिसकी बेस पे हम ये अकाउंटिंग का प्रोसेस है इसको कंटिन्यू करते हैं। उसमें हमारे पास जो सबसे पहली अजम्पशन है वो है गोइंग कंसर्न अजम्पशन। ठीक है, ये अजम्पशन क्या कहती है कि जब हम अकाउंटिंग का प्रोसेस करते हैं तो हम ये एज्यूम करते हैं डैट बिजनेस विल कंटिन्यू फॉर इनडेफिनिट पीरियड ऑफ टाइम। कि कोई भी बिजनेस है जिसका अकाउंटेंट ये एज्यूम करेगा डैट दिस बिजनेस विल कंटिन्यू फॉर इनडेफिनिट पीरियड ऑफ टाइम, देर इज नो इंटेंशन टू लिक्विडेट द बिजनेस, देर इज नो इंटेंशन टू वाइंड अप और क्लोज द बिजनेस। हम ये एज्यूम करते हैं कि हमारा जो बिजनेस है ये कंटिन्यू रहेगा, हमें इसको क्लोज करने की, इसको वाइंड अप करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका क्या फायदा है, ये जो आपके पास असम्पशन है ये किसी भी बिजनेस की जो फेयर वैल्यू है उसको वो रिप्रेजेंट करता है। और दूसरा हमारे पास जो अकाउंटिंग की असम्पशन है वो है मॉनेटरी यूनिट असम्पशन। जैसे इसके इनाम से जाहिर हो रहा है कि अकाउंटिंग सिर्फ उन ट्रांजैक्शन को, उन इवेंट्स को डील करती है डेट कैन बी एक्सप्रेस्ड इन मॉनेटरी टर्म्स। ठीक है, हम उन इवेंट्स को देखेंगे, उन इवेंट्स को रिकॉर्ड करेंगे, अपना अकाउंटिंग का पार्ट बनाएंगे जिनको हम मॉनेटरी टर्म्स में यानी डॉलर्स में, रुपीस में, यूरोस में, हम आरएमबीज में यानी करेंसीज में एक्सप्रेस कर सकते हैं। वो इवेंट्स, वो ट्रांजेक्शन जो कि हम मॉनेटरी टर्म्स में एक्सप्रेस नहीं कर सकते वो हमारे पास अकाउंटिंग का पार्ट नहीं बनते। ये हमारे पास अकाउंटिंग की दूसरी असम्पशन है। अकाउंटिंग की जो हमारे पास तीसरी अजम्पशन है वो है इकोनॉमिक एक्टिविटी अजम्पशन। इसे हम इकोनॉमिक एंटिटी अजम्पशन का भी नाम देते हैं। ये जो है इकोनॉमिक एंटिटी, इसकी जो चीज़ है हमारे पास, ये अकाउंटिंग की डेफिनेशन में भी हमने डिस्कस की है। ठीक है, फ्रॉम द अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू द बिजनेस मैन एंड बिजनेस दे आर सेपरेट। जो हमारे पास अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे पास बिजनेस मैन और बिजनेस सेपरेट दो अलग अलग चीज़ें हैं। अकाउंटिंग सिर्फ उस इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड करेगी डेटा रिलेटेड विद द बिजनेस, जो कि बिजनेस से रिलेट करती है वो इन्फॉर्मेशन। ठीक है, वो इवेंट्स जो कि आपके बिजनेस मैन से रिलेट करते हैं, बिजनेस से रिलेट नहीं करते। अकाउंटिंग उस इन्फॉर्मेशन को रिकॉर्ड नहीं करती है, अकाउंटिंग सिर्फ उस इन्फॉर्मेशन को रिकॉर्ड करती है डेट इज रिलेटेड विद द बिजनेस, एंड दिस इज कॉल्ड इकोनॉमिक एंटिटी अजम्पशन। इसको हम इकोनॉमिक एंटिटी अजम्पशन का नाम देते हैं। ये हमारे पास अकाउंटिंग की चौथी अजम्पशन है, वो है टाइम पीरियड अजम्पशन। जैसे आप लोगों ने अकाउंटिंग में फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी प्रिपेयर किए होंगे, हम कोई भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करते हैं तो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए प्रिपेयर करते हैं। तो ये हमारे पास टाइम पीरियड अजम्पशन जो है वो कंसीडर होती है। हम क्या करते हैं,
For the purpose of making financial statement, we divide the life of the business into small cycles, small spans, small intervals. This is called time period assumption. हम क्या करते हैं कि जब हम accounting का process कर रहे होते हैं तो हम किसी भी business की life को small spans में, intervals में, periods में divide कर देते हैं. फिर हम क्या करते हैं, accounting का process जो है वो continue करते हैं, उसको complete करते हैं. This is called time period assumption. इसे हम time period assumption कहते हैं. तो normally हमारे पास ये चार तरह की assumptions हैं. इन चार तरह की assumptions को हम point of view में रखते हैं, हम इसको ज़हन में रखते हैं, हम इनको consider करते हैं और तब हम जो accounting का process है उसे continue करते हैं, उसे complete करते हैं. हमारे पास एक going concern assumption है, यानी कोई भी business है वो continue रहेगा, हम उसे liquidate नहीं कर रहे. वो monetary unit assumption है, यानी हम उन transaction को record करेंगे जो कि monetary units में express हो सकती हैं. हमारे पास economic entity assumption है, यानी business और owners वो हमारे पास दो अलग अलग चीज़ें हैं. और time period assumption है कि हम जो business है उसकी life को small periods में divide कर देते हैं. इस तरह हमारे पास अकाउंटिंग की कुछ कंस्ट्रेंट्स हैं, अकाउंटिंग के कुछ लिमिटेशंस हैं. ठीक है, बेसिकली हमारे पास अकाउंटिंग की दो तरह की लिमिटेशंस हैं. एक हमारे पास मटेरियलिटी कंस्ट्रेंट है, एक हमारे पास कॉस्ट बेनिफिट कंस्ट्रेंट्स हैं. यानी अकाउंटिंग की लिमिटेशन है, अकाउंटिंग लिमिटेशंस को देख के जो है अकाउंटिंग का जो प्रोसेस है वो कम्प्लीट होता है. उसमें हमारे पास जो अकाउंटिंग की सबसे पहली लिमिटेशन है वो है मटेरियलिटी कंस्ट्रेंट्स. According to materiality constraints, accounting only provide the information which can affect the decision making of a reasonable person. Accounting यानी उस information को disclose करेगी, उस information को communicate करेगी, उस information को record करेगी जो किसी reasonable person यानी investor, creditor, आपके पास government authorities, इनकी decision making पे effect जिसका हो. वो information जो कि significant नहीं है, जो कि important नहीं है, जो किसी के decision मेकिंग पे इफेक्ट नहीं डालती, अकाउंटिंग उस इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज या रिकॉर्ड नहीं करते. सो अकाउंटिंग ओनली प्रोवाइड द इंफॉर्मेशन विच कैन इफेक्ट द डिसीजन मेकिंग ऑफ अ रीजनेबल पर्सन. यानी अकाउंटिंग आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंट इंफॉर्मेशन है वो जो है प्रोवाइड करेगी. उसकी एग्जाम्पल क्या है, फॉर एग्जाम्पल एक कंपनी है, ठीक है, अब वो किस सप्लायर से रॉ मटेरियल ले रही है उसकी क्वालिफिकेशन ये इम्पॉर्टेंट फैक्टर नहीं है. ठीक है, या एक कंपनी है फॉर एग्जांपल उसके पास एसेट्स हैं, तो एसेट्स के लिए नॉर्मली क्या होता है, उनको प्रॉपरली डेप्रिसिएट किया जाता है. लेकिन हमारे पास जो एसेट्स है, लेट अस सपोज एक कंपनी है, एक स्टेपर हो गया, एक डस्टबिन हो गया, ये भी उसका एसेट है, अकाउंटिंग उसको प्रॉपरली डेप्रिसिएट नहीं करेगी. क्यों? बिकॉज दिस इंफॉर्मेशन इज दिस प्रोसेस इज इमेटीरियल. ये जो प्रोसेस है, ये जो इन्फॉर्मेशन है, ये इमेटीरियल है, इसका किसी के डिसीजन मेकिंग पे कोई इफेक्ट नहीं है. ठीक है, हमारे पास अकाउंटिंग का जो दूसरा कंस्ट्रेंट्स है, अकाउंटिंग की दूसरी लिमिटेशन है, उसको हम नाम देते हैं कॉस्ट बेनिफिट कंस्ट्रेंट का. अकॉर्डिंग टू दिस कंस्ट्रेंट, अकाउंटिंग ओनली प्रोवाइड इंफॉर्मेशन हुज बेनिफिट इज ग्रेटर देन इट्स कॉस्ट. अकाउंटिंग सिर्फ वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगी जिसका बेनिफिट उसकी कॉस्ट से ज़्यादा है. अकाउंटिंग उस इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज करेगी जिसका बेनिफिट उसकी कॉस्ट से ज़्यादा है. इसकी सिंपल से एग्जाम्पल है, फॉर एग्जाम्पल आप लोग बैंक से, आपकी कोई भी कंपनी है वो बैंक से लेन देन करती है, जो अकाउंटेंट है वो कंपनी का रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं, जो आपके पास बैंक है वो अपना रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं. लेट अस सपोज जो आपके अकाउंटेंट ने अपना रिकॉर्ड मेंटेन किया है और जो आपके पास बैंक का आपका रिकॉर्ड है उसमें $0.5 का डिफरेंस आ रहा है, तो कंपनी क्या करेगी इस जो है डिफरेंस को, इसको इन्वेस्टिगेट नहीं करेगी. वो क्या करेगी, वो सिंपली जो आपके पास $0.5 का डिफरेंस आ रहा है, आप इसको क्या करेंगे, आप इसको एक्सपेंस में, ठीक है, मिसलिनियस एक्सपेंस में, ठीक है, या आप लोग इसको मिसलिनियस इनकम में ऐड कर देंगे. आप इसकी इन्वेस्टिगेशन नहीं करेंगे, आप इसको नहीं देखेंगे. क्यों? क्योंकि ये जो आपके पास डिफरेंस है ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है. ठीक है, इसकी जो कॉस्ट है वो इसके बेनिफिट से ज़्यादा है. तो अकाउंटिंग क्या करती है, सिर्फ उस इन्फॉर्मेशन को डिस्क्लोज करती है, उस इन्फॉर्मेशन को पार्ट बनाती है जिसका जो बेनिफिट है उसकी कॉस्ट से ज़्यादा है. तो बेसिकली ये हमारे पास दो तरह की अकाउंटिंग की अजम्पशंस हैं. तो ये हमारे पास जो हमने अभी देखा है, ये हमारे पास अकाउंटिंग का एक ओवरव्यू है. जैसे हमारे पास कोई भी सब्जेक्ट होता है उसका एक फ्रेमवर्क होता है, ठीक है, उसका एक बैकग्राउंड होता है, उसकी एक बेस होती है. तो हमारे पास जो अकाउंटिंग है, यानी जो हमारे पास कॉन्सेप्ट्स टेक्निक्स जिसकी बेस पे हम फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है, उसको कम्युनिकेट करते हैं,
उसकी बेस हमारे पास क्या है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बनाते हैं, यानी वो हमारे पास गाइडलाइंस जिसकी बेस पे हमने अपनी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग करनी होती है। फिर हमारे पास अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के अलावा हमारे पास अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स हैं, हमने उनको फॉलो करना है कि हमने कौन कौन से अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स हैं उनको फॉलो करके हमने अपना अकाउंटिंग का प्रोसेस है वो ठीक है उसको कम्प्लीट करना है। हमारे पास अकाउंटिंग एजम्पशंस हैं, हमने क्या क्या एज्यूम करना है और हमने जो अकाउंटिंग का प्रोसेस है उन अजम्पशंस की बेस पे हमने उसको मुकम्मल करना है। और हमारे पास अकाउंटिंग की कंस्ट्रेंट्स हैं, अकाउंटिंग की लिमिटेशंस हैं, वो भी हमने अपने माइंड में रखनी है कि जो आपके पास अकाउंटिंग का कोई भी सब्जेक्ट है जैसे मैंने आपको पहले बताया तो उसकी बेस हमारे पास ये अकाउंटिंग की डेफिनेशन होगी, अकाउंटिंग की स्टैंडर्ड्स होंगे, हमारे पास एथिक्स होंगे जो कि अकाउंटिंग के बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, हमारे पास अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं, हमारे पास अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स हैं, हमारे पास अकाउंटिंग अजम्पशंस हैं और हमारे पास अकाउंटिंग कंस्ट्रेंट्स हैं। तो ये हमारा पहला लेक्चर है जिसमें हमने अकाउंटिंग की ये बेसिस है इसको डिस्कस किया है। तो आप लोगों से भी चाहिए, मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप लोग अकाउंटिंग की डेफिनेशन है आप लोग उसको देखें, आपके पास आपको दो या तीन इसके अकाउंटिंग की डेफिनेशन कम्प्रीहेंसिव वे में आने चाहिए ठीक है। फिर आपके पास जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं आपको पता होने चाहिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं, व्हाई वी नीड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कितनी तरह के हैं, पाकिस्तान में कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो किया जाता है, जो आपके पास मल्टीनेशनल कंपनीज हैं वो कौन कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉलो करती हैं, इसके अलावा हमारे पास अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स कौन कौन से हैं, हमारे पास अकाउंटिंग एजम्पशंस कौन कौन सी हैं, हमारे पास अकाउंटिंग की क्या कंस्ट्रेंट्स हैं। जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर है वो हमारे पास अकाउंटिंग क्वेश्चन है, या जो हमारे पास जो अगर हम अपनी कोर्स आउटलाइन है या जो स्कीम ऑफ स्टडी उसके मुताबिक हम इसको कंसिडर करेंगे। ओके, थैंक यू वेरी मच।